सुशांत सिंह राजपूत के लिए हमारी संगठन अखिल भारतीय क्षत्रिय सेवा दल PIL डालने वाली पहली संगठन है जो हाईकोर्ट में डाला था। हमने लड़ाई लड़ने का काम किया, लेकिन मैं तो सरकार से, वहाँ महाराष्ट्र की सरकार से भी आग्रह करता हूँ, भारतीय जनता पार्टी से आग्रह करता हूँ कि इतने बड़े अभिनव के लोकप्रिय अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत जी को न्याय मिले, और मुझे उम्मीद है न्यायालय पर कि उन्हें न्याय मिलेगा। और लड़ाई हम लोगों का जारी है जस्टिस फॉर सुशांत सिंह राजपूत के बैनर तले। जिस दिन उनकी हत्या हुई थी उसके बाद लगातार हम लोगों ने आंदोलन किया, और एक बहुत बड़ा आंदोलन जो पूरे बिहार में करीब 300 जगह पर हम लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया था। सुशांत सिंह राजपूत चौक हो सकता है तो सुशांत सिंह राजपूत का एक भव्य प्रतिमा भी बन सकता है। मैं बिहार के पर्यटक विभाग से और उनके जो परिवार में जो बड़े लेवल पर लोग हैं उनको भी बोलना चाहता हूं कि भाई इसमें आप उनका फैन फॉलोअर को सपोर्ट करिए, समर्थन करिए, और कहीं ना कहीं इनका प्रतिमा सुशांत सिंह राजपूत का स्थापित होना चाहिए। सुशांत सिंह राजपूत पूरे बिहार के अभिनव को जिंदा करके रखा था। ये बिहार के लाल सुशांत सिंह राजपूत का आज पुण्यतिथि है। देखिए, एक बार फिर से सुशांत सिंह राजपूत को लोग याद कर रहे हैं। ये भी कह रहे हैं कि आखिर सुशांत सिंह राजपूत को न्याय क्यों नहीं मिला। इस पर भी जो है अब चर्चा परिचर्चा शुरू हो गई है। देखिए, हमारे साथ सुशांत सिंह राजपूत पर बातचीत करने के लिए भाजपा नेता नीतीश सिंह कछवाहा जी हैं। नीतीश जी, क्या कुछ कहिएगा? क्या आप मानते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ न्याय हुआ? बिल्कुल, सुशांत सिंह राजपूत के न्याय के लिए हम लोग लड़ने का काम कर रहे हैं। आज 5 वर्ष हुआ, 5वीं पुण्यतिथि हम लोग मनाने का काम किए हैं। पटना में रक्तदान शिविर भी लगाए हुए थे पटेल नगर पटना में, और हुआ है। सुशांत सिंह राजपूत के लिए हमारी संगठन अखिल भारतीय क्षत्रिय सेवा दल PIL डालने वाली पहली संगठन है जो हाईकोर्ट में डाला था। हमने लड़ाई लड़ने का काम किया, लेकिन मैं तो सरकार से, वहाँ महाराष्ट्र की सरकार से भी आग्रह करता हूँ, भारतीय जनता पार्टी से आग्रह करता हूँ कि इतने बड़े अभिनव के लोकप्रिय अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत जी को न्याय मिले, और मुझे उम्मीद है न्यायालय पर कि उन्हें न्याय मिलेगा। और लड़ाई हम लोगों का जारी है जस्टिस फॉर सुशांत सिंह राजपूत के बैनर तले। जिस दिन उनकी हत्या हुई थी उसके बाद लगातार हम लोगों ने आंदोलन किया, और एक बहुत बड़ा आंदोलन जो पूरे बिहार में करीब 300 जगह पर हम लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया था महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ। उस समय कांग्रेस की सरकार थी वहाँ पर ही, और शिवसेना की थी, दोनों का गठबंधन था। और जिस प्रकार से उनकी हत्या, मौत के घाट उतारा गया एक बिहार के अच्छे कलाकार का, मैंने उनके अभिनव को एक गला घोटा गया, तो ये बहुत दुखदाई है। और हम लोग यही कहते हैं सरकार से, और विनती है कानून व्यवस्था से कि भाई सुशांत सिंह राजपूत जी को न्याय मिले। उनके भाई खुद मंत्री हैं बिहार सरकार के, उनसे भी आग्रह है कि इस मामले में न्याय मिलना चाहिए। उनका जो भी फैन फॉलोअर हैं बिहार के, पूरे देश के, उनको एक बहुत बड़ी एक उम्मीद है न्यायालय से, एक सरकार से, भारत सरकार से, मोदी जी से आग्रह है। उनके परिवार को एक आस है कि भाई सुशांत सिंह राजपूत को न्याय मिले। और हम लोग भी यही चाहते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत ऐसा अभिनेता जो बिहार की मिट्टी से निकलकर एक बॉलीवुड के सरहद पर अपना झंडा गाड़ने वाला, और ऐसे लोगों को मौत का घाट उतार दिया गया, तो दुखदाई है। हम तो यही चाहते हैं कि उनको जल्द से जल्द न्याय मिले, यही उम्मीद करते हैं। अच्छा, उनकी मौत के बाद 1-2 साल तक बॉयकॉट बॉलीवुड का ट्रेंड चलता रहा। लोग बॉलीवुड को नकारने के लिए कह रहे थे। क्या लगता है कि क्या सुशांत सिंह राजपूत को अब लोग भूल रहे हैं, और जिस तरह से कुछ सालों तक उनको याद रखा गया उस तरीके से अब आवाज नहीं उठ रही है? एक सुशांत सिंह राजपूत चौक बना दिया गया, उसके बाद कुछ नहीं किया गया। बिल्कुल, सुशांत सिंह राजपूत राजीव नगर में बनाया गया है। राजीव नगर में सबसे बड़ा आंदोलन हम लोगों ने करने का काम किया। आप आज भी यूट्यूब में, गूगल में जाइएगा तो यहाँ पे जितना बीइंग ह्यूमन का जो भी शोरूम था पटना में, उन सारे लोग शोरूमों को बंद कराने का काम किया हम लोगों ने। बॉलीवुड के खिलाफ जो बॉलीवुड में गलत होता है, जो करप्शन वहाँ पे है, जो वहाँ माफियागिरी चलता है, उसके खिलाफ आज भी लड़ाई हम लोग का जारी है। और कहीं ना कहीं उसी का साजिश सुशांत सिंह राजपूत जी हुए हैं, और निश्चित तौर पर न्याय मिलना चाहिए। और बॉलीवुड से हम लोग का कोई ये नहीं है, कोई अथाह प्रेम है कि बॉलीवुड से हम लोग का कोई मतलब है। हम लोग भगवान राम कृष्ण को मानने वाले हैं। वहाँ बहुत प्रकार का लीला होता है बॉलीवुड में। कलयुग का सबसे गंदा यदि कोई नाम है तो बॉलीवुड है। और सुशांत सिंह राजपूत का जिस समय उनका हत्या कराया गया उसके बाद से हम लोग बॉलीवुड को इग्नोर करते हैं, नापसंद करते हैं। आज भी वही चीज़ है। बस उम्मीद है कि सुशांत सिंह राजपूत को न्याय मिले। जब तक न्याय नहीं मिलेगा हम लोग आंदोलन जो करते आ रहे हैं जस्टिस फॉर सुशांत सिंह राजपूत के बैनर तले, वो आगे भी चलता रहेगा बिहार में, पटना में। पटना में क्या एक सुशांत सिंह राजपूत की प्रतिमा बननी चाहिए? आप लोग ये मांग उठाएंगे आगे चलकर? बिल्कुल, हम तो कर रहे हैं कि एक अच्छे फैमिली से आते हैं। कहीं ना कहीं बिहार के जनता, बिहार का जो फैन फॉलोअर है, जो युवा है,
कहीं ना कहीं सुशांत सिंह राजपूत के लिए एक प्रतिमा लगनी चाहिए। सुशांत सिंह राजपूत चौक हो सकता है तो सुशांत सिंह राजपूत का एक मतलब भव्य प्रतिमा भी बन सकता है। मैं बिहार के पर्यटक विभाग से और उनके जो परिवार में जो बड़े लेवल पर लोग हैं उनको भी बोलना चाहता हूं कि भाई इसमें आप उनका फैन फॉलोअर को सपोर्ट करिए, समर्थन करिए और कहीं ना कहीं इनका प्रतिमा सुशांत सिंह राजपूत का स्थापित होना चाहिए। सुशांत सिंह राजपूत पूरे बिहार के अभिनव को जिंदा करके रखा था। ये मैंने इनके नाम में टैग है राजपूत। ये राजपूत समाज से आते थे, हम लोग भी राजपूत हैं, संगठन राजपूत का बहुत सारा आंदोलन किया, लेकिन इनके साथ हर जाति धर्म का लोग इनका फैन था। पूरे इंडिया में फैन है, फैन फॉलोइंग है। जो इनके अभिनव को देखते थे, इनके जो कलाकारी को देखते थे, वो इनका हर जाति समाज में इनका फैन फॉलोअर है। सभी से हमारा आग्रह है और सभी लोग कहीं ना कहीं उम्मीद में है कि उन्हें जल्द से जल्द न्याय मिले। बिल्कुल प्रतिमा बनना चाहिए, इसका मैं समर्थन करता हूँ। यदि सरकार नहीं बनाती है तो हम लोग अपना श्रम से, अपने आर्थिक ताकत से सुशांत सिंह राजपूत का एक भव्य प्रतिमा पटना बिहार में बनाने का कार्य करेंगे। चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द इनको न्याय मिले। चलिए, तो नितेश सिंह कछवाहा जी का कहना है कि जस्टिस फॉर सुशांत सिंह राजपूत जो मुहिम है वह अनवरत चलता रहेगा। और जिस तरह से आज सुशांत सिंह राजपूत की 5वीं पुण्यतिथि थी, उनके प्रशंसकों ने, उनके परिवारजनों ने, उनके दोस्तों ने उनको याद किया। एक बार फिर से सुशांत सिंह राजपूत जो है वह ट्विटर पर ट्रेंड करने लगे और उनके न्याय को लेकर जो आवाज़ उठती आई है वह अनवरत आगे चलती रहेगी, ऐसा नितेश सिंह कछवाहा जी का कहना है। और बिहार की राजधानी पटना में एक प्रतिमा भी सुशांत सिंह राजपूत का लगाया जाएगा। आगे चलकर पर्यटन विभाग से यह गुजारिश भी करेंगे, अगर पर्यटन विभाग नहीं बनाती है तो ये जो लोग हैं, ये तमाम जो संगठन हैं, ये अपने पैसों के बलबूते जो है ये प्रतिमा बनाने का काम करेंगे। धन्यवाद।